हेलो दोस्तों, अनीता आज रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी कुलथ की दाल। आज हम बनाएंगे कुलथ की दाल। ये ऐसा दिखता है, इसे कुर्थी भी बोला जाता है। इसको बनाने के लिए हम लेंगे 1 चम्मच हल्दी, 7-8 हरी मिर्च, 10-15 कली लहसुन, तब 1 बैगन लिए हैं, 4 टमाटर, आप हरा बैगन भी ले सकते हैं, और नमक। अब हम दाल को भून लेंगे। इसे सोंधा होने तक भूनेंगे। दाल भुन गया है। इसे भूनने में 4 से 5 मिनट लगा है। इसे खा के 2-4 दाना चेक कर ले। अगर कच्चापन आ रहा है तो थोड़ा सा एक बार और भून लें। भुने हुए दाल को मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे, ठंडा करके। इसे सूखा ही पीसेंगे, इसमें पानी नहीं डालेंगे। दाल को दरदरा पीस लिए हैं। इसका छिलका हटा के इसको फ्रेश कर लिए हैं। फ्रेश करने के बाद दाल ऐसा दिखेगा। अब इसे आधा घंटा के लिए पानी में भिगो देंगे। दाल भिगोए आधा घंटा हो गया है। अब इसे मिक्सी में पीस लेंगे। दाल में लहसुन और हरी मिर्च को पीस लेंगे साथ में। लहसुन आधा ही डालेंगे, आधा का छौंक लगाएंगे। दाल थोड़ा सा और पीसेंगे, दाल जल्दी गलता नहीं है। दाल को पीस लिए हैं। इसे बहुत चिकना नहीं पीसेंगे, इसे थोड़ा दरदरा पीस के रखेंगे, इस तरह का। दाल का पतला घोल तैयार कर लेंगे। इतना पतला घोल तैयार कर लिए हैं। अब इसमें कटा हुआ बैगन डाल देंगे। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से लें। हल्दी। अब इसे गैस पे चढ़ाएंगे। दाल को रेगुलर चलाते हुए पकाएंगे, नहीं तो दाल नीचे से जल जाएगा और टेस्ट खराब हो जाएगा। ठंडा के मौसम में कुलथ की दाल जरूर खाएं। इसके बहुत फायदे हैं। किडनी के स्टोन में और डायबिटीज वालों के लिए बहुत फायदेमंद है। सर्दी खांसी के लिए ये रामबाण है। दाल में जब उबाल आ जाए तो इसमें टमाटर डालेंगे, बारीक कटा हुआ। अगर दाल आप स्टोन वालों के लिए बना रहे हैं तो उसमें टमाटर नहीं डालेंगे। दाल हमारा पक गया है। इसे पकने में आधा घंटा लगा है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम दाल के लिए छौंक तैयार कर लेंगे, जिसके लिए हमने लिया है 2 बड़ा चम्मच सरसों तेल। तेल को गर्म होने देंगे। इसमें डालेंगे 2 लाल मिर्च, 1 तेजपत्ता। थोड़ा सा जलने के बाद इसमें लहसुन डाल देंगे, कटा हुआ। अब इसे थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। लहसुन गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम दाल को छौंक लेंगे। इसमें थोड़ा सा बारीक कटा धनिया पत्ता डाल देंगे। अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें।